अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब दोस्त? उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे और जहाँ जहाँ भी हैं अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। फ्रेंड, आज की इस वीडियो में मैं आपको कराची के चंद मशहूर मकामात का विज़िट कराऊँगा। मुझे उम्मीद है कि मेरी ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलो चलते हैं वीडियो की जानिब।
Sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secret stars.
जी रोड ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਤੇਰੀ ਜੱਫੀ ਬਣ ਗਿਆ ਰੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਲਾਜ਼ਾ ਬਣਾਇਆ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਘੁੰਮਤ ਸੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਘੁੰਮਤ ਨੇ ਇਹ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਰੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਲਾਜ਼ਾ ਹੈ इसको कराइए सब डरते हैं मैम एम कैम से पता नहीं क्या चक्कर है मैं कमेंट तेरी लैसा विच तू और तेरी कमेंट लैस रीगल चौक कराने मैं जाना फिर सारा फैसल को मैं